आप किस किस की आवाज निकालते हैं? मैं बहुत सारे जानवर का आवाज निकालता हूँ। अच्छा, एक एक करके निकाल के बताइए। मैं अभी कुत्ते का, बड़ा वाला कुत्ते का आवाज निकालने वाला हूँ। और किसका? और मैं छोटे वाले कुत्ता का भी निकालने वाला हूँ। हाँ। और किसका? और मैं बिल्ली का भी आवाज जानता हूँ। हाँ, बताइए। और किसका? और मैं लड़ते हुए बिल्ली का भी आवाज जानता हूँ। और किसका इसका जानते हैं? मैं डक का भी आवाज जानता हूँ। हाँ, बताइए। और किसका कुछ? और मैं गाय का। हाँ, बताइए। हाँ, तो और क्या आपका जो स्पेशलिस्ट है वो क्या है? क्या नाम बताएंगे जरा? मेरा स्पेशलिस्ट डोनाल्ड डक है। अच्छा, वो क्या होता है बताना। मैं उसको कॉपी करूँगा जो आप बोलेंगे। अच्छा, तो मेरा नाम अंशुल है। मेरा नाम अंशुल है। वाह भाई वाह वाह। आप कहाँ रहते हैं? मैं चिड़िया बनाता हूँ। अरे वाह, इसको थोड़ा हिंदी में बता दो। मैं चिरूडी गिरी टोला में रहता हूँ। वाह, आप देख सकते हैं इस भाई की आवाज़। और थोड़ा हमारे रमन भाई का नाम लेके बताइए। रमन भाई प्रणाम। रमन भाई को अपने पास बुलाइए। रमन भाई प्रणाम। जाओ। हाँ, तो और आप क्या करते हैं? मैं खेलता हूँ। तुम खेलते हो? हाँ। और कुछ अपना तरफ से कुछ बता के बताइए। मेरा नाम शेखर कुमार गिरी है। ये मेरा भाई है। मेरा नाम शेखर कुमार गिरी और मेरा छोटा भाई है। वाह भाई वाह वाह वाह। तो अब कुछ शब्दों में अपनी वीडियो के बारे में कुछ लोगों से कह दो जो कि लोग सब्सक्राइब कर लें चैनल को। और अगर इनको वीडियो पसंद आई हो तो आप अपनी जो आवाज़ें बोल रहे हो उस आवाज़ में बोल दें इनसे। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आई तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट ऑप्शन में बता देना। आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट ऑप्शन में बता दें।